नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम। मीडिया साउंड या कॉल रिंगटोन साउंड बहुत कम हो गया। कॉल आने पर रिंगटोन सुनाई नहीं देता। अगर आपको भी साउंड रिलेटेड कोई समस्या हो रहा है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। कुछ हिडन सेटिंग्स इनेबल करना होगा, फिर आपका वॉल्यूम 200 से 400% तक बढ़ जाएगा। नंबर 1, फ़ोन रिस्टार्ट। सबसे पहले अपना फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करके देखिए। ऊपर से स्वाइप डाउन करके नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करें। फिर यहाँ आपको पावर ऑफ आइकॉन दिखाई देगा। इस पर टैप करके अपना फ़ोन को रिस्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, कभी कभी सिस्टम सॉफ्टवेयर हैंग हो जाते हैं। फ़ोन रिस्टार्ट करने से पूरा सिस्टम रिफ्रेश हो जाएगा, फिर आपका साउंड प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगा। नंबर 2, साउंड एंड वाइब्रेशन। अब हमारे फ़ोन में साउंड सेटिंग्स को चेक करना होगा। सेटिंग्स ओपन करके साउंड एंड वाइब्रेशन में जाइए। यहाँ पर रिंग मूड सेट होना चाहिए। इसके बाद सभी वॉल्यूम ऑप्शन को फुल कर दीजिए। मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन और अलार्म का वॉल्यूम इस तरीके से इंक्रीज करें। नेक्स्ट, ऑडियो बूस्टर को टर्न ऑन करें। इससे आपका मीडिया वॉल्यूम 200% तक बढ़ जाएगा। दोस्तों, अगर आपने गलती से डू नॉट डिस्टर्ब सर्विस को इनेबल किया है तो उसे डिसेबल कर दीजिए, नहीं तो कॉल रिंगटोन या नोटिफिकेशन टोन सुनाई नहीं देगा। अब यहाँ से बाहर आइए। लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, इस पर टैप करें। इसके बाद ऑडियो सुपर रेजोल्यूशन पर क्लिक करके इस ऑप्शन को इनेबल करें। इससे आपका ऑडियो या वीडियो का साउंड एआई के जरिए इंक्रीज हो जाएगा। अब मेन सेटिंग्स पर चले जाइए। इसके बाद सर्च बार पे टाइप करें मोनो। यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन आएगा इस पर टैप करें। अब मोनो ऑडियो को ऑन कर दीजिए। इसके बाद ऑडियो बैलेंस को लेफ्ट और राइट के बीच में रखना होगा, नहीं तो एक साइड में ज़्यादा आवाज़ आएगा और एक साइड में कम। दोस्तों, इन सभी सेटिंग्स को चेंज करने के बाद आपके फ़ोन में साउंड इशू ठीक हो जाएगा। नंबर 3, क्लियर स्पीकर। दोस्तों, कभी कभी स्पीकर के अंदर धूल, मिट्टी और पानी चला जाते हैं, जिसकी वजह से आपका साउंड ब्लॉक हो सकते हैं। अब स्पीकर गिल को साफ करने के लिए हाई फ्रीक्वेंसी ऑडियो प्ले करना होगा। जब आप इन ऑडियो को वॉल्यूम फुल करके बजाएंगे, स्पीकर के ऊपर जमा हुआ डस्ट पार्टिकल अपने आप निकल जाएगा। दोस्तों, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर स्पीकर क्लीन करने का 2 ऑडियो लिंक दे दूंगा। सबसे पहले इस पेज को ओपन करें, फिर नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद आपको 2 ऑडियो साउंड दिखाई देगा। अपने फ़ोन में वॉल्यूम फुल करके एक के बाद एक ऑडियो प्ले कीजिए और इस तरीके से हिलाते रहिए। ये बहुत तेज़ आवाज़ में बजने लगेगा और आपका स्पीकर वाइब्रेट करेगा। ऐसा तब तक करते रहिए जब तक आपका स्पीकर ठीक नहीं हो जाते। गाइज, इस तरीके से आपके फ़ोन से धूल और पानी आसानी से निकल जाएगा और आपका स्पीकर फिर से काम करने लगेगा। नंबर 4, सॉफ्टवेयर अपडेट। कई बार फ़ोन अपडेट करने से स्पीकर में प्रॉब्लम आ जाते हैं। हो सकते हैं कि आपने हाल ही में जो सॉफ्टवेयर अपडेट किए थे उसमें कोई बग या ग्लिच था, जिसकी वजह से साउंड कम हो गया है। अब सेटिंग्स में जाके सिस्टम अपडेट में कोई नया अपडेट आया कि नहीं वो चेक कीजिए। अगर नया अपडेट अवेलेबल है तो अभी के अभी इंस्टॉल कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों, इन सिंपल स्टेप को फॉलो करके आप अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं और वॉल्यूम इंक्रीज कर सकते हैं। उम्मीद करते हो कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।